Today, we will start exercise 21A from solid. Chapter name is solid from question number 8. Excuse me, sir. Yes, bache. Sir, question number 7 phir se explain kar doge? Yeah, sure. Question number 7, again, I have repeated. Just wait. 3 equal cubes. Aaj aa rahe nahi aayi hai na? Yes, sir. Snell is there. Dev is there. Yeah. Okay. Pratik is also there. 3 equal cubes are placed adjacently. Equal. Equal means of same size. Size means side of all the 3 cubes are same. First cube, second cube. And third cube. Three cube placed adjacently of equal size. Find the ratio of total surface area of the resulting cuboid. Jo resulting cuboid ban gaya, uska total surface area. Three cube. We have to find. Let each side of cube is. Let each side of cube is 10 length of resulting cuboid. एक की साइड बच्चे एक्स ले ली जो क्यूबॉइड बन गया धैर्य लेंथ ऑफ रिजल्टिंग क्यूबॉइड यस बच्चे धैर्य थ्री एक्स यूनिट देन ब्रेथ ऑफ रिजल्टिंग क्यूबॉइड धैर्य सर एक्स एक्स देन हाइट एक्स एक्स दिस वन. Now, what we have to find? Total surface area of cuboid upon sum of total surface area of 3 cubes. Yes, Darya, formula of total surface area of cuboid. 2 into LB. LB plus LH plus BH. LB, BH, HL. Order आगे पीछे कर सकते हैं. Upon what is the total surface area of 1 cube बच्चे? 1 cube का? So 2 into LB total? Plus. No बच्चे, this is cube. Sorry. So 6A square. 6A square. And how many? 3 are there. 3 into. 3 into 6A square. Okay. Rashmi is there or not? Vaishnavi, I think uska network issue hai. Wo join to kar rahi hai, but join ho nahi raha uska. She is in waiting. Okay. 2, length into breadth. Length is 3x, breadth is x. So 3x into x. Plus breadth height, x into x. Plus height into length, height is x and length is 3x. तो क्या आ जाएगा x into 3x upon 3, 6, a की वैल्यू बची x है x square. Now calculate धैर्य 3x into x. 3x square. X into x. X square plus 3x square. Upon 18x square. 18 x square. X square. Yes, Dev. Dev. Yes, sir. Add these 3. What we get? 7x.
गुड इवनिंग बेटा, सर ऐड कर लो 7x² इंटू 7x² अपॉन 18x² 14x² अपॉन 18x² कट दीज टू वी गेट x² से x² कैंसल एंड 7/9 व्हाट वी गेट 7/9 देन द रेशियो बिकम्स 7:9 इज हियर अंडरस्टूड दरिया और बच्चे कोई डाउट Anyone having doubt or not? No, sir. Sure? Yes, sir. Vaishnavi, network issue is there? Yes, sir. So can you repeat this? Explain this question once more. This is a seven sum. Last, जो हमने कल किया था बच्चे वही है. Three cubes are placed adjacently. तो एक cuboid is there. X. तो length क्या होगी resulting cuboid की? That is 3x. Breadth, that is x. Height, that is also x. Length, breadth, height is here. We have to find the total surface area of cuboid upon sum of total surface area of 3 cube. 2lb plus bh plus hl upon sum of total surface area of 3 cube is 3 × 6² Fill the value. Length is 3x. Breadth is x. And height is x. Fill the values. And A, side of 1 cube is x. Fill the value and calculate. And nothing else. We get 7/9, then required ratio is 7:9 is the answer. Understood? This is the sum. Yes, sir. Now the 8th sum. The cost of papering the... Yes, bache? So, ye doubt kar rahe ho? No, beta. सेवन डाउट था अभी एट सम से हम कंटिन्यू कर रहे हैं मतलब सेवन से कंटिन्यू हो गया ये समझ लो एक्सरसाइज 21A खुशागरा माइक ठीक हुआ यस सर ओके क्या प्रॉब्लम थी सर वो पता नहीं क्या हुआ मैंने आप दो तीन बार डिलीट ओके कोई फाइल मिसिंग होगी चलो एट सम यस बच्चे The cost of papering the four walls of a room. This is a room. Figure. I will draw. This is a room. Papering the four walls of a room at 75 paisa per square meter. Cost of papering. Is given 75 paisa. Then I have converted it into rupee 7/100. 1 paisa is equal to 1/100 rupee. You know very well, na? So 75 paisa cost of papering per meter square is 75/100 rupees. Cut 3, 4. 25 ke table pe bache. 25 threes are 75. 25 fours are. We get 3/4 rupee. This one. Now, total cost of papering four walls. Total cost of papering four walls. Only four walls is rupee 240. The height of room is 5 meter. Figure mein maine mark kar diya 5 meter. Find the length and breadth of the room if they are in the ratio 5:3. Let length be 5x meter, breadth be 5:3 is there now. So length is to be taken as 5x meter and breadth is to be taken as 3x meter. X is also there, 3x meter. Total cost of papering four walls. Area of four walls into rate. Iska meaning ye hua na, total cost of papering four walls. Four walls ko paper karne ka total cost 240 is there. Then area of four walls. Into rate, we get 240. Now, 1 second. Just wait. No, sir, doubt. Vaishnavi? Yes, sir. Area four walls. Formula.
एरिया ऑफ क्यूबॉइड सुपर टाइम आई मीन आई डोंट रिमेंबर क्लाउड सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड कल किया था ना वैष्णवी हां सर देन टेल मी टू कौशल एरिया फोर वॉल इज Tell me fast, question. Sir, can I tell Vishnavi? Yeah, bache. Haan, sir, 2 LB plus DH. No, beta, 4 walls only. Curved, not total. Only curved surface area, bache. Okay. Into rate. Rate is 3 upon 4, 75 paisa. I have already converted into rupee. 3 upon 4. Its total cost is 240. Now fill the values. बच्चे माइक प्लीज किसका माइक ऑन है? ऑन माइक ऑन है. Whose mic is on? Please off कर लो बच्चे. जिससे मैं क्वेश्चन पूछूं सिर्फ उसी का ऑन होना चाहिए. Otherwise disturbance होती है सारे disturb होते हैं बेटा. Two length. Length is 5x plus 3x into height 5 into rate 3/4 is 240. Yes, Ipshita, you have any doubt? Yes, sir. Tell me. So, मेरे को starting वाला part समझ नहीं आया. Cost of preparing per meter square में आपने. अभी बच्चे, तू suit लेके आती है, कपड़ा लेके आती है suit का. Yes, sir. तो per meter की cost 200 है. तूने 3 meter कपड़ा लेके आई, तो कितनी cost होगी? Sir, 600. 200 per meter है, तो 600. अब ऐसे जो वॉल्स हैं तेरे ऑल अराउंड फोर वॉल्स है ना सीलिंग और फ्लोर को छोड़ दे देख रही है कि हाँ फोर वॉल्स ही हैं नो सर फोर वॉल्स आ दिया सीलिंग और फ्लोर को छोड़ दिया इसको पेपरिंग करनी है अब जैसे आजकल पेपर चला हुआ है ना यस सर वॉलपेपर पेपरिंग वॉलपेपर्स वो करना है उसकी जो कॉस्ट है पर मीटर स्क्वायर की पर मीटर स्क्वायर में क्या निकलेगा एरिया उसकी पर मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है 3/4 रुपी तो टोटल रोम को जिसकी लेंथ और ब्रेथ की 5:3 में थी उसको टेकन वी हैव टेकन एज 5x एंड 3x एंड हाइट इज गिवन 5 मीटर आई हैव कन्वर्ट सॉरी टोटल कॉस्ट ऑफ फोर वॉल्स 240 है पर मीटर स्क्वायर की 3/4 है फोर वॉल्स का एरिया इनटू रेट कितना एरिया फोर वॉल्स का इनटू रेट होगा ना यस सर फोर वॉल्स का एरिया 2l + b * h * rate 3/4 इज 240 Fill the values. Abhi 5x plus 3x. Abhi. What we get? 8x, sir. 8x. 15 upon 4 is equal to 240. Now we have to find the value of x. Snail. Snail. X is equal to, tell me what I have to write down here. Yes, sir. We have to cross multiply 240 into 4. Tell me X same. Right side mein bachche main kya likhun? 240 into? 24 upon 15. Not 2 and 8. Also 2 and 8 is there. Yes, sir. Yes. Okay. Now 8 threes are 24. 30. 15 के टेबल पे 15 वन्स आ 15 टूज आ 2 2 इज कैंसिल व्हाट वी गेट 4 x वी गेट 4 इज देयर सो व्हाट वी हैव टू फाइंड फाइंड द लेंथ एंड ब्रेथ लास्ट में प्रेजेंट लेंथ प्रेजेंटेशन होनी चाहिए बच्चे प्रॉपर 5x मीटर दैट मींस 5 * 4 वी हैव कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ x इज 4 20 मीटर ब्रेथ इज 3x मीटर That is 3 into 4, we get 12 meter. Understood? Excuse me, sir. This is the answer. Anyone having doubt in this sum? Yes, sir. Sir. Dharya. Yes, which is Dharya? Yes, sir. पूछ रहे थे कि अगर इसको रुपीस को हम लोग पहले पैसे में कन्वर्ट कर लेते तो गलत नहीं होगा ना? No. Okay, sir. पैसे में तो गिवन ही है ना बेटा? पैसे में तो गिवन ही था.
टोटल को पैसे में कन्वर्ट कर लिया था तो एग्जाम में वो गलत नहीं होगा ना नो बेटा आंसर यू गेट द सेम यस सर 20 एंड 12 सेम है क्वेश्चन आल्सो नाइंथ कॉमन सेंस है बच्चे चाहे पैसे में करो चाहे रुपए में बट यूनिट शुड रिमेन द सेम यहाँ रेट रुपी में है तो यहाँ पे भी रेट रुपी में है यहाँ पैसे में रखोगे तो यहाँ पे भी पैसा 200 जीरोस आ जाएंगे ओके नाइंथ सम एरिया ऑफ प्लेग्राउंड इज 3650 फाइंड द कॉस्ट ऑफ कवरिंग इट विद ग्रेवल 1.2 सेंटीमीटर डीप इफ द ग्रेवल कॉस्ट 6.40 पर क्यूबिक मीटर प्लेग्राउंड किसी भी शेप में हो सकता है अब इसको बच्चे ग्रेवल हाइट मतलब टाइल्स लगाई कितनी हाइट की थी वो 1.2 सेंटीमीटर डीप मतलब चाहे डीप लगा लो चाहे अपर की तरफ लगा लो एक्सक्यूज मी सर जस्ट वेट बेटा दिस वन ये ग्राउंड था इसके ऊपर जैसे एज लाइक अ प्लेटफॉर्म और स्कूल क्या बोले उसको स्टेज सेम एज लाइक दैट वन ओके हाँ बच्चे अभी बोलो ग्रेवल क्या होता है ग्रेवल टाइल्स मतलब लगानी है पाथ बना दिया या कुछ भी मतलब डीप जो के साइड पे लगाते हैं यस बच्चे तो मैंने भी वही पूछा था कि मतलब प्लेग्राउंड की जो साइड पे पाथ बना है उस पे टाइल्स लगाई है या ओके सर फुटपाथ क्या कह सकते हैं हम इसको बट इसमें सारे प्ले ग्राउंड पे लगाएंगे प्ले ग्राउंड पे हाँ द एरिया ऑफ प्ले ग्राउंड इज दिस फाइंड द कॉस्ट ऑफ कवरिंग इट विद ग्रेवल 1.2 सेंटीमीटर डीप सो सर वी आर कवरिंग द होल प्ले ग्राउंड या सपोज द प्ले ग्राउंड इज ऑफ बैडमिंटन ओके अंडरस्टूड पक्का कर दिया उसको ये समझ लो फर्श डाल दिया उसका अब फर्श जितनी उसकी हाइट होगी टाइल की या जो भी है मतलब जिस चीज का भी फर्श बनाया है उसकी हाइट दैट इज 1.2 यहाँ पे फिगर थोड़ी सी गलत बन गई ये हाइट हमने बहुत ज्यादा ले ली है ग्राउंड को ये लिया है यहाँ पे अब लाइंस लगा दी हैं दिस इज द ग्राउंड हाइट 1.2 मीटर होगी हमें एरिया ऑफ प्ले ग्राउंड गिवन है इज गिवन 3650 मीटर स्क्वायर cost of covering it with a gravel 1.2 centimeter deep matlab that is the height 1.2 centimeter but jo area tha that is in meter square then convert 1.2 centimeter into meter yes hargun 1 centimeter is equal to how many meters hargun मोहाली आ जाऊंगा देख ले मैं सर हमने तो किया कि ग्राउंड मतलब कि ग्राउंड ट्रायंगुलर है कि कौन सा ग्राउंड है तो हम कैसे लगा मैं तुझे कोई फार्मूला भी समझाऊंगा इसके बाद जस्ट वेट 1 सेंटीमीटर हरगुन नो वैष्णवी 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू हाउ मेनी मीटर्स 1/100 meter. Centimeter is smaller unit. Meter is a bigger. 1/100 meter, beta. Vaishnavi, तो ऐसे लग रही है जैसे साइकिलिंग करके आ रही हो. उसका जो हेडफोन है ना ऐसे लग रहा है वो नहीं डाला होता हेलमेट उस टाइप का है. हाँ सर, सही लग रहा है. वो कनेक्शन से हो रहा होगा. हाँ जी बेटा. सर क्यूब नहीं बन रहा मेरे से. सॉरी. सर क्यूब नहीं बन रहा मेरे से. क्यूब बनाना ही नहीं है. क्यूबॉइड है बच्चे ये. सर फिर आना तो चाहिए ना. सर आना ये देख. बनाने पर ऐसे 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 एक बना लिया स्क्वायर रेक्टेंगल बना लिया या क्यूबॉइड मतलब यहां से बच्चे ऐसे एक बॉक्स सेम साइज का बना लिया मिड में से इन कॉर्नर्स को ज्वाइन कर दो ऐसे बन गया. ड्राइंग सिखाने की मैं अलग से फीस ले लूंगा देख ले सुखजिंदर. सर मैं भी वही बोलने वाली थी आप ड्राइंग कब से सिखा रही हैं.
Okay, 1.2 upon 100 meters. 1.2 centimeter. Centimeter, 1 centimeter is 1 upon 100 meter. Then 1.2 centimeter is 1 upon 2 upon 100. 1.2 decimal hataya niche 1000. Itne meter aagi, that is the height. What we have to find? Gravel cost is cost of graveling. Is 6.40 rupees this per cubic meter means meter cube. Abhi bache main just wait. I will explain the formula. Volume of cuboid. Chalo pehle curved surface area of cuboids ipsita. Into H. What is 2L plus B? It's a perimeter. Of base. Chai ceiling or floor. Into height. Curved surface area. Sorry, pehle toh chalo volume. Volume of Q. यहाँ पे curved surface area of cuboid लिखना था, curved surface area of cube ही लिख दिया. This is also cuboid. Volume of cuboid. Yes, Ipshita. Yes, sir. Sir, L into. Yes, बच्चे. Tell me. Sir, L into B into H. L into B into H. What is L into B? The area. किसका? Area of base into height. This condition, perimeter of base into height. Starting में बच्चे मैंने जब first lecture only of formulas किया था, उस time explain किया था. इप्सिता क्या बोला था उस time मैंने तेरे को? तेरे को नहीं सबको. What did I tell? कब ये formula कब लगेगा? सर जब ग्राउंड की बात होगी या स्विमिंग पूल, मतलब जब हम नो व्हाट इज पेरिमीटर ऑफ बेस इनटू हाइट कब लगेगा, ये नहीं बोल रहा मैं, सिर्फ ये बोल रहा हूँ. बोल तो रही हूँ सर, जब हम सीलिंग को कंसीडर नहीं करेंगे. सॉरी गलत है. यस कौशल सर, एरिया ऑफ फोर वॉल्स. नो बच्चे, मैं ये पूछ रहा हूँ पेरीमीटर ऑफ बेस इनटू हाइट कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला कब लगेगा, नॉट ओनली इन क्यूबॉइड, इन ऑल फिगर्स. या सर जब हम बेस और हाइट को दोनों को कर रहे होंगे. नौ बच्चे, अब सब सारे के सारे ध्यान से सुन लो सर, जब उनकी हाइट सेम होगी. नौ बच्चे, व्हेन एरिया ऑफ फ्लोर एंड सीलिंग आर सेम, तुम्हारा फ्लोर और सीलिंग छत सेम साइज के हैं कि नहीं है? यस सर. है ना? यस सर. अभी मान लो तुम्हारा रूम तो अभी क्यूबॉइड है, यहाँ पे नीचे बेस में सेवन साइड्स होती, हेप्टागनल होता या पेंटागनल होता, फाइव वॉल्स भी हो सकती है ना रूम में, थोड़ी एक टेढ़ी होती है जैसे एक वॉल. यस सर. फाइव वॉल्स भी हो सकती है ना, एट दैट टाइम सीलिंग में भी फाइव साइड्स ही होंगी. यस सर. तो एट दैट टाइम पेरीमीटर ऑफ बेस इनटू हाइट हम लगा सकते हैं, जब भी बच्चे निचला एरिया और ऊपर वाला एरिया सेम होगा. अब सपोज दिस इज द ग्राउंड एंड दिस इज द सीलिंग. अब ये कौन सी फिगर है? कोई फिगर नहीं है. ग्राउंड जैसा मर्जी हो सकता है, फ्लोर जितना मर्जी हो सकता है, सर्कुलर भी हो सकता है रूम. यस सर. छत भी सर्कुलर होगी. यस सर. फ्लोर और सीलिंग का एरिया मतलब साइज सेम है ना? यस सर. तो इस फिगर का एरिया भी क्या होगा? पेरिमीटर ऑफ बेस इनटू हाइट, कर्व्ड सरफेस एरिया. सॉरी, सेम वे व्हेन फ्लोर एंड सीलिंग आर ऑफ सेम साइज, एट दैट टाइम वॉल्यूम इज एरिया ऑफ बेस इनटू हाइट. ओके. यस सर. नाउ अब मैं वापस इस क्वेश्चन पे आता हूं बच्चे.
यहाँ पे हमें एरिया ऑफ प्लेग्राउंड गिवन है, हाइट गिवन है। अब जो पाथ या ग्रेवल किया है वो सारे के सारे ग्राउंड को किया है ना? यस सर। जितना ग्रेवल नीचे से किया है उतना ही ऊपर है छत उसकी। यस सर। आर ओ सेम साइज ना, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या आएगा? एरिया ऑफ बेस इनटू हाइट। अंडरस्टूड मीटर क्यूब में क्या निकलता है? That's why we have to calculate the volume. यहाँ पर मीटर स्क्वायर होता बच्चे तो हम एरिया निकालते। No sir, मैं वो नहीं बोल रही सर, यहाँ पे जैसे आपने लेना एरिया बेस मतलब एरिया, तो यहाँ पे गिवन था बच्चे हमें। Yes sir. एरिया गिवन था ना, और ये नहीं बताया कि ये फिगर कौन सी है, क्यूबॉइड है कि क्यूब है कि कुछ भी हो सकता है, सर्कुलर भी हो सकता है, टेढ़ा मेढ़ा जैसे मर्जी हो सकता है, बट जितना ग्राउंड होगा उतनी सीलिंग होगी इसकी। Yes sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, understood? Yes, sir. That's why we have to apply area of base into height. Area of base is 3650. Height is, we have calculated 12 upon 1000. Sir, this volume is volume of playground. Yeah, which? No, not playground, volume of gravel. Playground ka to area ho, volume ho hi nahi sakta, bachche. Height bhi chahiye na hame. Yes, sir. तो जो टाइल्स लगाई उससे हाइट इतनी बन गई ना, तो टाइल्स हैं जो ग्रेवल है जो पाथ है उसका एरिया जो टाइल्स लगाई है वो हो गया बच्चे ये। एक्सक्यूज सर। हाँ जी बेटा। सर ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, छोड़ दे फिर। मेरे को भी नहीं आया सर, समझा। कोई बात नहीं बच्चे, करवा देता हूँ, फिर से करवा देता हूँ। जस्ट वेट, अब मैं फिगर नहीं बनाऊंगा, जस्ट मैं क्या लिख रहा हूँ, एरिया ऑफ प्लेग्राउंड लिख रहा हूं। इज 3650 मीटर स्क्वायर। इट इज ग्रेवल टू ए डेप्थ, डेप्थ या हाइट। अब नीचे से हम कोई ऊपर चीज देखते हैं तो हाइट है, ऊपर जाके नीचे देखेंगे तो वो डेप्थ है। अंडरस्टूड? यस सर। दैट मींस हाइट is 1.2 centimeter. I have converted it into meter because area is in meter square. 1.2 upon 100 aa jayega bachche meter. Decimal hata liya, remove the decimal, decimal after decimal, one decimal place is there, one zero is there. 1000 meter, that is the height. Sorry. Now playground, I don't know the size of the playground. This is cuboid, cube, cylinder, circle or anything else. But jo gravel hai, wo ground or ceiling uski same size ki hogi na. So that's why volume of gravel. Formula you have to learn, area of base into height. Kab apply hoga ye? When floor and ceiling are of same size. Ye bachche learn hona chahiye. जितना टाइल्स ने एरिया नीचे कवर किया उतना ही ऊपर कवर करेंगे, दैट्स द रीजन। अंडरस्टूड? सीलिंग क्या हुई उसकी, ग्रेवल की, टाइल का बेस और टाइल की हाइट, सॉरी सीलिंग ऊपर अपर पार्ट। अंडरस्टूड? यस सर। ये लगा लो। चलो मैं फिगर कैसे बनाऊं यार, थोड़ी सी ना ये बना दे सर। बट गिवन तो हमें ये भी नहीं है कि हमारा जो सीलिंग है और फ्लोर है वो सेम साइज के, सॉरी सीलिंग। यस सर। बच्चे जब ग्रेवल किया फर्श डाला, मुझे ये बता तुम्हारे घर में फर्श डाला हुआ है ना? यस सर। वो टाइल्स आधे एरिए पे लगाई है कि पूरे फ्लोर पे लगाई है? पूरे पे लगाई है ना? यस सर। तो जो ग्राउंड था टाइल्स से पहले था
और जो टाइल लगने के बाद है वो एरिया चेंज हो गया? नो सर, मतलब ग्राउंड का जितना एरिया था, ये वाला जितना एरिया था टाइल्स लगाई, इतनी हाइट तक टाइल आ गई? यस सर। तो ये वाला सरफेस और ये वाला सरफेस सेम साइज का नहीं है? यस सर। ओके सर, समझ आई बच्चे? यस सर। अब वॉल्यूम ऑफ ग्रेवल, मैंने वॉल्यूम ऑफ ग्राउंड नहीं लिखा, मैंने क्या लिखा है? वॉल्यूम ऑफ ग्रेवल, एरिया ऑफ बेस इनटू हाइट। एरिया बेस दिस इज प्लेग्राउंड 3650 इनटू हाइट दिस वन। नाउ यू कैन अंडरस्टूड मीटर क्यूब, 10 इज कैंसल्ड, 7 5 3, हियर वी गेट 20, यहां 6, यहां पे 10। अब और मत कट करना। वॉल्यूम वी गेट 73 इंटू 6 अपॉन 10 मीटर क्यूब। नाउ कॉस्ट ऑफ ग्रेवल, पहले वॉल्यूम निकाला था, अब कॉस्ट। वॉल्यूम ऑफ ग्रेवल इंटू रेट, वॉल्यूम ऑफ ग्रेवल इज दिस वन 73 इंटू 6 अपॉन 10 एंड रेट, रेट इज गिवन 6.40, 640 अपॉन 100। डेसिमल, आई हैव रिमूव द डेसिमल, ओके, 10 इज कैंसल्ड एंड और कुछ भी कट करने की जरूरत नहीं है, नो नीड टू कट द एनी अदर बिकॉज डेसिमल सीधा आ जाएगा। 73 6 3 18 1 कैरी, 42 43 इंटू 64, 438 को 63 से मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई दीज टू, 8 3 24 2 9 2 11। इंसान हूँ, इंसान से गलतियां होती हैं। 8 4 32 3। हाँ, 6 8 48, 4 कैरी, 18 4 22 2 कैरी, 24 2 26 2 13, 7 9 1 10, 6 7 8 2, 8 0 3 2, yes sir. अपॉन था 100 भी था बच्चे, 100 is equal to 2 8 0.32। मुझे ऐसे इजी लगता है, तू वैसे कर ले, ठीक है? से वैसे ऊपर में भी छोड़ देते तो गलत, मतलब मार्क्स कटते किसमें? अपॉन 100 वाली फॉर्म में। हाँ कटेंगे, बहाना चाहिए मार्क्स काटने का। 10 सम इज अगेन ऑफ सेम साइज, अ स्क्वायर प्लेट ऑफ साइड एक्स, एक स्क्वायर प्लेट है उसकी साइड क्या है? एक्स है, एंड थिकनेस 8 मिलीमीटर, थिकनेस एट मिलीमीटर, मतलब उसकी हाइट ये है। यार हाइट ना गलत बन जाती है, ये 3D फिगर होती है, हाइट ज्यादा बन गई, यहां से लेना था। चलो फिर से बना देता हूँ बच्चे, मैं ये लेना था, अंडरस्टूड? दिस इज़ हाइट, हाइट कितनी गिवन है हमें? दैट इज गिवन 8 मिलीमीटर, 0.8 सेंटीमीटर, 1 मिलीमीटर इज 1/10 सेंटीमीटर इज देयर। यूनिट्स लर्न करनी है बेटा, 1 मिलीमीटर इज अ स्मॉलर यूनिट, सेंटीमीटर इज द बिगर वन, तो 1 मिलीमीटर इज 1/10 सेंटीमीटर इज देयर। नाउ यस बच्चे, सर यहाँ पे उन्होंने उसकी थिकनेस दी हुई है, तो थिकनेस तो सर हम उसकी ब्रेथ नहीं लेते। अच्छा जी, थिकनेस ब्रेथ होती है, शाबाश सर। क्यों? बटर, एक मिनट मैं सिंपल सी एग्जांपल लेता हूँ। बटर मार्केट से कभी परचेज किया है? यस सर। उसकी थिकनेस क्या लेगी तू? उसकी हाइट होगी के ब्रेथ होगी? सॉरी सर, सॉरी सर, सॉरी सॉरी सॉरी। अंडरस्टूड? यस सर। थिकनेस इज, अब चपाती घर में बनती है, उसकी जो हाइट है वो उसकी थिकनेस ही होगी। चपाती कितनी पतली बनी है या कितनी मोटी बनी है? यस सर। कचोरी खाई है? हाइट बोलते हैं ना। हाँ,
कचोरी जितनी मोटी है वो उसकी हाइट है. अंडरस्टूड? जितना बच्चे ग्राउंड से जितना ऊपर वो आएगा दैट इज कॉल्ड इट्स हाइट. अभी थिकनेस मैंने थोड़ा सा ज्यादा बना दी बट समझाने के लिए ऐसी बनानी पड़नी थी. नीचे ये वाला स्क्वायर है, ऊपर भी स्क्वायर होगा और उसकी थिकनेस कितनी है 0.8. वॉल्यूम इज गिवन, वॉल्यूम इज 2880 सेंटीमीटर क्यूब. फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. एक मिनट देव, वॉल्यूम ऑफ, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी द फिगर, नेम ऑफ दिस फिगर. सर क्यूब. देन एक्स इज 0.8 ना देव? नो, ओनली देव. देन हाइट इज सॉरी बेस साइड ब्रेथ एंड लेंथ इज ऑल्सो 0.8 देव. यस सर. तो ये वॉल्यूम देने का क्या मतलब है उनका फिर? सो देन इट्स अ क्यूबॉइड. हाँ या नॉट अ क्यूब, दिस इज ओनली बेस इज स्क्वायर. साइड थोड़ा बोलिए स्क्वायर है, साइड फेस तो नहीं बोले ना, बेस स्क्वायर बोला है बच्चे उन्होंने. द बेस इज द ओनली स्क्वायर. तो वॉल्यूम, यस देव, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड का फॉर्मूला देव. सर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड इज इक्वल टू एल इंटू बी इंटू एच. यस. नर्वस ना हो देव, मैक्सिमम क्या होगा, गलत होगा, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं होगा ना बेटा? नहीं सर. हाँ नर्वस नहीं होना. ओके सर. 0.8. एक्सक्यूज मी सर. हाँ जी सर. यहाँ पे स्क्वायर प्लेट बोला है तो क्यूब नहीं होगा? स्क्वायर प्लेट बोला है तो बच्चे बेस स्क्वायर है, हाइट तो जितनी मर्जी हो सकती है उसकी. ओके सर. ओके बॉक्स बोला था स्क्वायर है, स्क्वायर बॉक्स, फिर क्यूब होता. बेस बोला है उन्होंने सिर्फ. देखो अ स्क्वायर प्लेट ऑफ साइड एक्स, स्क्वायर प्लेट. अब तुम्हारे घर में प्लेट्स होंगी, राउंड होती है मोस्टली बट स्क्वायर भी साइज की भी होती है कईयों में, या रेस्टोरेंट में ज्यादातर हमें मिलती है स्क्वायर प्लेट्स. Yes, तो उसकी sir. जो हाइट है, थिकनेस है, वो उसके मतलब लेंथ की इक्वल होती है, इतनी मोटी होती है वो, नहीं ना? थिकनेस पतली सी होती है. Yes, sir. अब सपोज जिस कॉपी में बच्चे मैं तुम्हें करवा रहा हूं, ये स्क्वायर कॉपी है. स्क्वायर कॉपी मतलब लेंथ एंड ब्रेथ इज सेम बट थिकनेस इज नथिंग, बहुत कम है इसकी थिकनेस. अंडरस्टूड? यस सर. कौन बोला था? जशन. यस सर. ओके एक्स स्क्वायर 2880 अपॉन 0.8, 8 डेसिमल हटाया बच्चे 10 ऊपर, 8 सीजा 24, 48, 8 सिक्स 48 30. एक्स स्क्वायर इज 3600 एंड स्पेस कम रह गई. चलो स्क्वायर बिकम्स स्क्वायर रूट. जस्ट वेट, मैं पूछूंगा किससे पूछूं. जोया जी आपने आंसर नहीं दिया आज कोई भी. सर आपने पूछा ही नहीं. यस टेल मी स्क्वायर रूट ऑफ 3600. स्क्वायर रूट ऑफ 3600 सर 60. अच्छा 60. ये रिपीट करती है हमेशा, पहले कंफ्यूज हो जाती है कि मैं क्या बोलूं. स्क्वायर ऑफ, स्क्वायर रूट ऑफ 3600 60. जी बच्चे बोलो. तो ठीक है, ठीक है. यस सर. नाउ द नेक्स्ट सम. तुम सबकी ना फोटोज यूट्यूब पे आएंगी अब. नो सर. तुमने लेक्चर नहीं देखा लास्ट वाला? कोई बात नहीं. हमने पाइथागोरस थ्योरम किया था कि कौन सा, आइसोसेलेस किया था उसमें था.
आज वाले में भी आएगा, मॉर्निंग वाले में भी मैं सेंड कर मतलब भेजूंगा सर। फिर ये तो गलत बात है सर, अगर हमारी आ रही है तो सर सबकी आनी चाहिए सर, हमें पहले बता देते। अब इप्सिता रॉक्स तो इप्सिता की तो आनी चाहिए ना सर, फायदा क्या है सर? यस बच्चे, फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन, बोलो क्या सोचेंगे? ये सोचेंगे कि ये सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं सर, सबके सब लेक्चर्स में अन्वेषा का नहीं मारा है, जोया का नहीं मारा है, इप्सिता का नहीं मारा है, ठीक है, प्रतीक का, इवन प्रतीक का भी आ रहा है, वो अलग बात है, प्रतीक बोलता नहीं है सर मेरा, सबका ही आ रहा है बच्चे, जिससे मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ सबके नेम आ रहे हैं सर। जब आपने बोला ना कि वीडियो ऑन होगी मतलब आपका आएगा सर, देव ने भी वीडियो अपनी ऑन कर ली। ओके, देव इज नॉटी मेरे सामने। हाँ जी बेटा, 3600 का 60 होता है स्क्वायर। तेरे को नाइन्थ में किसने कर दिया मुझे ये बता पहले तो, हैं? पंजाबी में ना कहावत है, छोले देके बासो हैं। नो सर। कैसे क्या? पता है छोले क्या होते हैं? सर ये वाली कहावत ना सर बहुत बारी सुनी है सर। क्या कहावत है? इसलिए ये वाली मेरे पे अप्लाई होती है सर घर पे। छोले देके बासो हैं। छोले मतलब चने। चलो बस awesome. बहुत बातें होगी आगे। द एक्सटर्नल डिमेंशंस ऑफ अ क्लोज्ड वुडन बॉक्स आर 27, 19 and 11। इफ द थिकनेस ऑफ द वुड इज 1.5 सेंटीमीटर, एक्सटर्नल डायमीटर ऑफ क्लोज्ड वुडन बॉक्स। देखो जिस मेटल या जिस मटेरियल का बच्चे बॉक्स बनाए उसके ऑल अराउंड, तो इनर और आउटर डिमेंशंस में तो डिफरेंस डिफरेंशिएट होगा ना, देयर इज सम डिफरेंस बिटवीन इनर एंड आउटर। ओके सर, द मटेरियल डायमीटर ऑन थिकनेस आई विल ड्रॉ रफली फिगर। ओके मैं इसको कैसे बनाऊं? चलो जैसे ही बन रही है बच्चे बनने दो। वो नहीं, ये तो रफली समझा रहा हूँ ना, क्योंकि इनर और आउटर मुझे लेने पड़ेंगे ना बच्चे वो समझाने के लिए। ये आउटर इज दिस वन, इनर इज दिस वन। इनर यहाँ मतलब इनर ये है, आउटर यहां से लेके यहां तक है, इनसाइड आना था ये। चलो एक्सटर्नल डिमेंशंस को बच्चे कैपिटल एल, कैपिटल बी एंड कैपिटल एच, एंड इंटरनल dimensions को denoted it by small l, small b and small h. External dimensions are given 27 centimeter, 19 centimeter and 11 centimeter. If the thickness of the wood is 1.5, this is 1.5, this is 1.5. Thickness 1.5 centimeter is there. Then, yes, Naman, internal length is, मैं बताऊं? तो बताऊं ही है, मुझे पता है। यस सर। बताऊं पता है किसको बोलते हैं? यस सर। ओके। रूप। यस सर। रूपनीत। एक्सक्यूज मी सर। हाँ जी। सर आपने पूछा था कुछ क्वेश्चन? हाँ जी। इंटरनल लेंथ। एक्सटर्नल लेंथ गिवन है। देन व्हाट इज द इंटरनल लेंथ? 1.5 थिकनेस इज देयर, 1.5 थिकनेस इज देयर। 1.5, 1.5, 3, टोटल एक्सटर्नल लेंथ में से 1.5 माइनस 1.5 इज हियर। 1.5, 1.5, 3, वी हैव माय सबट्रैक्ट, वी गेट 24 सेंटीमीटर। सेम वे वैष्णवी, इंटरनल लेंथ अब ब्रेड। सर 19 माइनस 1.5 माइनस 1.5। यस वेरी गुड, 3, सबट्रैक्ट 3 फ्रॉम हियर, वी गेट 16 सेंटीमीटर। राइट इट टू टाइम्स बच्चे इन दिस। अब तो रूम में बैठा है, सामने भी तेरे वॉल है और बैक साइड पे भी वॉल है, ये कौन है? हु इज दिस? सर कौशल। ये आवाज कौन कर रहा था? सर डोंट नो। यस बच्चे तुम्हारे सामने भी वॉल है, बैक साइड पे भी वॉल है। यस सर। तो कौशल
सामने वाली जो वॉल है वहां ब्रिक की विड्थ और बैक साइड पे जो वॉल है उसकी ब्रिक्स की विड्थ दोनों ही माइनस होंगे ना तभी इंटरनल लेंथ आएगी. बोलो. यस सर. सेम वे साइड वॉल्स थिकनेस. ओके ओके सर. सेम वे हाइट सीलिंग एंड फ्लोर. बॉक्स है ये मतलब चलो रूम तो अलग हो गया कि नीचे से हम नहीं लेते. माइक ऑफ कर कौशल तुम्हारे से भी आ रही है बच्चे. 11 माइनस 1.5 माइनस 1.5 3 8 इंटर एक्सटर्नल लेंथ ब्रेथ हाइट इज हियर इंटरनल लेंथ ब्रेथ हाइट इज हियर. व्हाट वी हैव टू फाइंड फाइंड द वॉल्यूम ऑफ वुड इन द बॉक्स. वॉल्यूम ऑफ वुड वुड का बना हुआ है. Yes. सर वो हाइट का तो मैंने बोलना था. हाँ रूप बोलो यहाँ बोलो बच्चे वॉल्यूम ऑफ वुड. करवा दो सर सुबह भी नहीं करवाई आपने. हाँ सर इसकी शक्ल चलो दिखा दे बच्चे अभी तो रूप सबको दिखा दे. इसने कहा था 7 बजे शाम को. सर मैंने मेहंदी लगाई है. मेहंदी लगाई है कोई बात नहीं दिखा दे. हाथ पे लगाई है सर इसने शक्ल तो सिखानी है इसने. देख दिवांशु की देखी है फोटो. yes, क्या लगाई हुई है बंदर की. सर वो वॉलपेपर है. हाँ वे वॉलपेपर फिर ऐसे ही लगाते होते हैं वॉलपेपर वो ढंग का लगाते होते हैं. ओके सर. सर जोया आ गई सर फाइनली सर चली गई थी अभी. ओके हाँ जी वीडियो ऑन. रूप करो बच्चे रूप क्या करने हैं. सर इससे क्वेश्चन नहीं पूछने देना सर अगर आपने इसकी वीडियो नहीं ऑन करवाई. रूप एक बार दिखा दे बच्चे चलो. सर बाहर निकाल दो जो वीडियो नहीं ऑन कर रहा. रूप मेरे को लगता है भाग गई है. है इधर ही है सर. सर क्या आप आइडिया दिया सर बाहर निकाल दो सर अगर वीडियो नहीं ऑन कर रही. हाँ तू सर दिव्यांशु ने वीडियो ऑन की है या ये वॉलपेपर है. ये वर्चुअल बैकग्राउंड है. चलो बस वॉल्यूम ऑफ वुड. यस जोया वॉल्यूम ऑफ वुड हाउ वी कैन फाइंड सर वॉल्यूम ऑफ वुड. हाँ सर वॉल्यूम ये यूज करके वॉल्यूम का फॉर्मूला. जोया ना इतनी कंफ्यूज हो जाती है. वॉल्यूम ऑफ वुड धैर्या हाउ वी कैन फाइंड द वॉल्यूम ऑफ वुड. सो यस बच्चे वॉल्यूम ऑफ आउटर माइनस वॉल्यूम ऑफ इनर. वॉल्यूम ऑफ इनर. वॉल्यूम ऑफ आउटर. यस अभी सर मैं बताऊं प्लीज. नो वॉल्यूम ऑफ आउटर अभी. नो बताऊं. बता दे सर जो वॉल्यूम निकली है सर उसमें प्लस हो जाएगा सर. वॉल्यूम तो निकाला ही नहीं है. मैं वॉल्यूम ऑफ आउटर तो पूछ रहा हूँ तेरे से. कैपिटल एल कैपिटल बी इनटू कैपिटल एच क्यूबॉइड एंड इनर कौशल स्मॉल एल बी एच कैपिटल एल 27 इंटू 19. बातों में कम रहा करो थोड़ा ध्यान भी दे इप्सिता. नो सर मैं तो सर आपको आउटर की वॉल्यूम बता रही थी सर जो इनर बता नहीं रही थी. तो कह रही थी जो निकला है वॉल्यूम उसमें ऐड कर देंगे. क्या ऐड कर देंगे सर. 1.5 दो बार ऐड कर देंगे बोल. क्या ऐड करेंगे बच्चे वॉल्यूम है 1.5 वो थिकनेस है. तो चांडे खाएगी मेरे से. बच्चे कैलकुलेट कर लोगे इसको. स्नेल देव कैलकुलेट हो जाएगा. हाँ सर. सनिल सनिल था. वैष्णवी वैष्णवी. हाँ सर. और जशन. यस सर. यस सर. अभी उसकी आवाज ना लो है. धीरे धीरे जशन की आवाज ना इप्सिता से क्रॉस कर जाएगी पक्का. अभी दूसरा दिन है ना उसका. सेकेंड पार्ट बच्चे इसका कॉस्ट ऑफ द बॉक्स इज द वुड कॉस्ट रुपी दिस.
second part. First part, volume of wood, which you have to find. Now, second part, cost of box. If the wood cost rupee 1.20 per centimeter cube. Cost of wood, how we can find? Volume into rate. Right. Volume, जो यहां से आएगा बच्चे volume of wood, वो लिख देंगे into rate is 1.20. You can calculate this one. Answer is in rupee. Okay? Yes, sir. The third part, number of 4 centimeter cubes that can be placed in the box. Number of 4 centimeter cubes that can be placed in the box. अब तुम्हारा रूम है, रूम के अंदर 4 सेंटीमीटर क्यूब के कितने बॉक्सेस आ सकते हैं 4 सेंटीमीटर साइड के? यस इप्सिता, टेल मी. यस सर. टेल मी फास्ट. सर एक बार रिपीट कर दो. सर कर दो. एक सेकेंड, जस्ट वेट. हां जी बच्चे. यस सर. You are sitting in a room. How many cubes of side 4 centimeter can be placed in your room? So 4 centimeter side. Sir, area of the room, sir, sorry, volume of the room divided by the side. Number of cubes placed. Volume of kiska? Sir, room. Upon? Volume of cube. One cube. Type. One cube. Yes, Ipshita, now volume of room is what we have to calculate. So volume of room will be outer. Why? Sir, हम बाहर से देख रहे हैं ना sir. क्यों? So place अंदर होगा. Sir, inner. Yes, it will be. Inner room. बच्चे वो तो वुड है ना, वुड के अंदर थोड़ा प्लेस कर देगी. कहाँ करेगी? इनर. दैट इज स्मॉल LBH अपॉन वॉल्यूम ऑफ वन क्यूब ए क्यूब. इनर लेंथ, इनर ब्रेथ, इनर हाइट 24 × 16 × 8. ए क्यूब साइड ऑफ क्यूब इज 4 × 4 × 4. यू कैन कैलकुलेट दैट वी गेट द नंबर ऑफ क्यूब्स फॉर्म्ड. यस सर. कोई बात नहीं बच्चे, तू पेपर दे रहा, तेरे को फुल आउट ऑफ फुल आएंगे तेरे. मेरा आशीर्वाद तेरे साथ है. तथास्तु. वो भी ऐसे से कर रहा सर. तथास्तु तो ठीक. बना हुआ था बच्चे. दिस इज ऑफ आयरन. इट इज ओपन एट द टॉप, बट दिस इज ओपन फ्रॉम द टॉप. Determine the cost of iron sheet at the rate of rupee 12.50 per meter if the sheet is 2.5 meter. Same way, capital L, capital B, capital H, small l, small b, small h. I'm a figure nahi draw kar raha. Arya ji, koi answer nahi diya aapne aaj. Yes, sir. Hey. Yes, sir. Yes, bache, capital L is. Arya, first of all, video on kar. Yes, Arya. Always smiling face. The length. 20 meter hai, breadth 12 meter and deep. Deep matlab height is 8 meter. Inner length, inner breadth and inner height. Inner length, what we get, Arya? Width of iron is 2.5 meter. Then the inner length. Inner length is
20 minus 2.5 minus 2.5 is 5, we get 15 meter. Breadth, same, 12 minus 2.5 minus 2.5, 5, that we get 7 meter. Height, yes, Kaushal, but we get the height. Kaushal? Yes, sir. Height? 8 minus 2.5 minus 2.5. Sorry. Open from the top. Upar koi width nahi hai, bachche. Only downwards. Floor ki width hai. Samajh aaya, bachche? Only 2.5 minus karenge height mein se. Length or breadth mein se 2 times minus hoga. But height mein se only 1 time. Kaushal, understood? Yes, sir. Now, volume of iron. Same way. Volume of outer minus volume of inner. Volume of outer, Vaishnavi. It's a 20 into 12 into 8. Capital LBH. Volume of inner. Small LBH. First of all, write down the formulas, Vaishnavi. Then fill the values. Okay, yes, bache? Sir. 20 into 12 into 8 minus length 15, breadth 7, height 5.5. You can calculate this one. That is the volume of iron. Then cost of iron. Volume of iron into rate. Rate is given. Volume of iron, jo yahan se aayega, bache, wo likh denge hum yahan pe. Into rate is given 12.50. You can calculate. Sir, ho gaya. हो गया चलो एनएफ है बच्चे आज के लिए सर कल एक्स्ट्रा क्लास लगाओगे सर देखूंगा बच्चे एक्चुअल में ना ऑफलाइन वाले बच्चों के एग्जाम चल रहे हैं वो बहुत जान खाते हैं मेरी कोई बात नहीं सर संडे को सर बस एक सर एक डाउट क्लास लगा दो शाम को चाहे कोई बात नहीं बच्चे लगा लेंगे सर पेपर शुरू हो गया अब सर करवा दूंगा बच्चे वो भी करवा दूंगा सर मेरा भी आ रहा है 28 मंडे पेपर है चलो ठीक है बच्चे ओके बाय सी यू टुमारो थैंक यू सर बाय